अब हम सीखेंगे स्नोर बेस। स्नोर बेस बहुत ही इजी साउंड है और प्रीमियम वाइब देता है बीट बॉक्सिंग को। तो स्नोर बेस होता है ये साउंड, ये साउंड इनवर्ड है। ये करने के लिए जस्ट आपने खराटे मारने हैं। जब आप इस साउंड को अचीव करें तो आपने बस प्रैक्टिस करनी है इसकी। थोड़ी सी वॉमिटिंग आने को होती है इसके साथ, लेकिन जब आप ये सीख लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। तो इससे आपको जिस तरह की बीट्स बना सकते हैं। यूट्यूब पर डेली व्लॉग्स आ रहे हैं यार, आप जाकर देख ही नहीं रहे। अब भी जाएं, अब भी सब्सक्राइब करें और एमएच व्लॉग्स की फैमिली का हिस्सा बन जाए। या बॉय।